अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है तैयब और आप देख रहे हैं पीके टेक्निकल इन्फो यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज फिर एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये एक हमारे पास सोलर इन्वर्टर आया है, जो उसके पीवी वायर है, उसके जो टर्मिनल है उसका मसला बना हुआ है, उसको ठीक करेंगे। तो ये हमारे पास एक सोलर पैनल है, इन्वर्टर है, सॉरी सोलर इन्वर्टर है। इसके ये जो सोलर पैनल के इनपुट के जो पॉइंट है ये टूट चुके हैं, ख़राब हो चुके हैं। अभी हम इनको चेंज करेंगे। इनको चेंज करने के बाद इसकी जगह हम दूसरा जो टर्मिनल है वो लगाएंगे। तो दोस्तों ये टर्मिनल है हमारे पास, अभी हम इसकी जगह ये लगाएंगे इसको खोलने के बाद। तो ये इसकी एसी इनपुट है और इसकी ये जो सोलर है इसकी इनपुट है, और ये जो बैटरी की इसकी वायरें हैं, ठीक है, इसकी वायरें हैं। और इसके जो एक साइड पे ये स्विच का बना हुआ है, ये इसकी आउटपुट है, एसी आउटपुट। तो ये इसका कंप्लीट है दोस्तों। और आप लोग ये देख सकते हैं, ये जो सोलर इन्वर्टर है इसकी पीछे साइड पे इसकी जो चिट है 1.5 किलोवाट का ये सोलर पैनल है, ठीक है। इसके साथ इसकी जो मुकम्मल डिटेल है वो इसके साथ ये लिखी हुई है, आप लोग चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास इन्वर्टर है। अभी हम इसके जो पीवी के टर्मिनल है इनको चेंज करेंगे। तो इसको पहले नट लगे होते हैं, अब नट खोल लेना। हमने नट खोल लिए ताकि वीडियो लंबी ना, उसके लिए नट खोलने के बाद हम इसका ढक्कन ओपन करेंगे। तो अब देख सकते हैं ये इसके साथ इसकी जो टर्मिनल है ये लगे हुए अंदर अटैच। तो अभी हम इसको खोलेंगे, इसको खोल के फिर आपको लगा के दिखाएंगे। तो दोस्तों चलिए हम जब तक ये खोल लेते हैं तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों हम इसको पहले ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद फिर आपको लगाना इसको सिखाएंगे कि ये कैसे लगाने हैं। नहीं तो अभी इनको ओपन कर लिया, उतार लिया है। तो अभी इसकी जो ये वायर है हम इसको थोड़ा सा आगे से छील लेंगे, जो उसके टर्मिनल के अंदर लगानी है। तो इसके लिए हम इसको प्लास की मदद से हल्का हल्का सा कट करके आगे से इसकी जो ऊपर में इसकी लेमिनेशन है वो उतार लेंगे, नीचे से वायर इसकी निकाल लेंगे। तो वायर निकालने के बाद फिर हम इसके साथ जो इसका जो टर्मिनल आपको बताया था वो लगाएंगे। तो चलिए इसकी जो टर्मिनल है वो लगा लेते हैं दोस्तों। तो ये देखिए एक वायर हमने एक साइड से निकाल के छील के इसके साथ जो इसका जो टर्मिनल है उसको लगा के तो इसको स्क्रू के साथ टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद फिर जो इसकी दूसरी साइड है उसको भी लगा देंगे। तो चलिए इसको पहले हम टाइट कर लेते हैं। टाइट अच्छे से इसको लगाना ताकि ये लूज़ ना रहे और जल ना जाए स्पार्क करके। अगर लूज़ रह गया तो आस्ता आस्ता स्पार्क करके ये जल जाएगा। तो इसको अच्छे से टाइट कर लेना है, अच्छे तरीके से वायर इसके अंदर लगा के इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। तो दोस्तों टाइट करने के बाद फिर हम इसका जो दूसरा, अभी तो माइनस वाला वायर लगा रहे हैं, फिर हम इसका प्लस वाला वायर लगाएंगे। तो प्लस वाला वायर लगाने के बाद फिर हम इसको एक नट के साथ मदद से इसको इसके साथ अटैच कर देंगे ताकि ये हमारा खींच के फिर उतर ना जाए। तो अभी ये हमारे पास दूसरी वायर है, हम इसको थोड़ा सा ऊपर से छील लेंगे। छीलने के बाद इसके ऊपर जो लेमिनेशन है वो उतारने के बाद हम इसको अच्छे से फिर दूसरी साइड वाला जो टर्मिनल है उसके साथ लगाएंगे इसको। तो इसको निकाल लेते हैं। निकालने के बाद फिर हम इसका जो दूसरी साइड का टर्मिनल है उसके अंदर लगाएंगे इसको अच्छे से टाइट करके। तो ये निकाल लिया। निकालने के बाद हम इसको आराम से इसके अंदर अच्छे से देख के जो वायर वगैरह है इसकी इधर उधर ना हो, बाहर ना रह जाए, सारी जितनी वायरें हैं वो सब की सब इसके अंदर करके टर्मिनल के अंदर फिर अच्छे से टाइट करेंगे स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो इसको टाइट करने के बाद हमारा काम ये कंप्लीट हो जाएगा। बस उसके बाद हम इसको स्क्रू लगाएंगे और सिंपल सा काम है। इसके ऊपर जो माइनस प्लस लिखा है उसी तरीके से इसको ब्लैक और रेड वायर लगा के इसका पॉइंट बनाया है ताकि इजी हो जाए इसको वायर लगाना। तो दोस्तों ये अभी हमारे पास एक नट है, स्क्रू, जो हम इसके अंदर लगाएंगे ताकि इसकी बॉडी के साथ ये मजबूत हो जाए, टाइट हो जाए और ये वायर लगाते वक्त जो इसकी वायर है वो निकल ना जाए। तो इसको मजबूत करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए इसके अंदर स्क्रू लगा के इसको अच्छे से इसकी बॉडी के साथ टाइट कर देंगे ताकि जो इसका जो ये वायर है वो बार बार खींचने की वजह से ये इसका जो टर्मिनल लगाया है ये टूट ना जाए, इसलिए इसके साथ मजबूत करके लगा देंगे। लगाने के बाद ये हमारा कंट्रोलर वो रेडी है। उसके बाद आप अपना कंट्रोलर इंस्टॉल कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए नई अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये कंट्रोलर की जो टर्मिनल है वो लग चुका है। ये इसकी पॉजिटिव वायर है, जो रेड वायर है, तो इसकी सामने वाली साइड पे आप पॉजिटिव लगाएंगे और दूसरी साइड पे नेगेटिव है उसके सामने नेगेटिव लगाएंगे। दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए